अरे इतना मेहनत करने के बाद मैं गाजर को ले आई हूँ। चलो यहाँ पे इसको लगा देती हूँ। अब इसमें पानी डाल देती हूँ। अरे वाह गाजर! चलो इसको तोड़कर फेंक देती हूँ। इसको खा लेती हूँ। ओह भाई! अब इसको भी तोड़कर फेंक देती हूँ और इसको लगा देती हूँ। अरे ये क्या, मेरे गाजर तो किसी ने खा लिया। दोस्तों वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।